नमस्कार किसान मित्रों, आज हम जिस खेत में वीडियो बना रहे हैं उसमें चल रहा है 2 MB प्लाव। 15 इंच की ब्लेड है उसमें और 2 MB प्लाव है और वो चला रहा है आइसर 485 45 HP का ट्रैक्टर। और ट्रैक्टर चल रहा है हाई के फर्स्ट गियर में 2000 RPM पर। तो आप देख सकते हैं कि प्लाव कितनी गहराई ले रहा है। प्लाव इतनी गहराई ले रहा है कि ट्रैक्टर बिल्कुल ही टेढ़ा चल रहा है और बहुत बढ़िया तरीके से प्लाव चल रहा है। इतनी अच्छे से पलट रहा है वो। और ये जय शक्ति इंजीनियरिंग का प्लाव है और 2 MB का प्लाव है। हाई के फर्स्ट गियर में ट्रैक्टर चल रहा है अभी।